हाय दोस्तों, आज हमने जो पीसी रेडी किया है ये छत्तीसगढ़ से हमें ऑर्डर आया है। निशा जी ने हमें ऑर्डर दिया है जो कि छत्तीसगढ़ की रहने वाली हैं। वो बेसिकली एक यूट्यूब स्ट्रीमर है और गेम्स खेलती हैं, गेम्स को स्ट्रीम करती हैं। तो उनके लिए हमने ये पीसी रिकमेंड किया है। फर्स्ट ऑफ ऑल थैंक यू सो मच मैम कि आपने हमें अपने पीसी का ऑर्डर हमें दिया, हम पे ट्रस्ट किया और हमें आपने अपना ऑर्डर दिया। आई होप कि जो पीसी आप देख पा रहे हैं आपको बहुत ही सुंदर, बहुत ब्यूटीफुल लगेगा और आप जो भी इस पे काम करना चाहें इजीली कर पाएंगे। प्रोसेसर में जो चूज किया हमने Ryzen 7 चूज किया है। 8 कोर 16 थ्रेड का बहुत तगड़ा प्रोसेसर है। ग्राफिक्स कार्ड में हमने RTX 4060 यूज किया है। तो ये एक बहुत ही एक अच्छा एक बैलेंस्ड कॉम्बिनेशन है फॉर गेमिंग एंड स्ट्रीमिंग। तो निशा जी, वी विश यू ऑल दी वेरी बेस्ट। आप जो भी इस पे काम करना चाहें कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं आएगी। एंड कुछ भी होता है तो वी आर देयर फॉर यू। अगेन थैंक यू सो मच कि आपने अपना ऑर्डर जो था वो हमें दिया, हम पे ट्रस्ट किया। वी विश यू अ हैसल फ्री एक्सपीरियंस मैम। थैंक यू सो मच।